अगर आप सर्दियों में गर्म पानी करने के लिए इस रॉड का यूज करते हो तो आप सावधान हो जाइए, क्योंकि ये वीडियो आपके लिए ही है। देखो, कई लोग इसे गलत तरह से इस्तेमाल करते हैं, जिससे लोगों की जान भी जा चुकी है। सबसे बड़ी गलती तो ये है, इस वाटर हीटर रॉड को पानी में डालकर उंगली से चेक करते हैं, जो हमें करंट का झटका भी दे सकता है। दूसरी गलती ये है कि इस रॉड से स्टील या लोहा की बाल्टी में कभी भी पानी गर्म मत करना, क्योंकि ये इलेक्ट्रिसिटी का गुड कंडक्टर है, जिससे आपको करंट भी लग सकता है। इसे हमेशा प्लास्टिक की बाल्टी में ही यूज करना है। और हाँ, कभी भी सस्ते रॉड मत खरीदना, क्योंकि इन सस्ते रॉड में ना तो इंश्योरेंस की होता है और ना ही सेंसी। इसलिए अच्छी क्वालिटी का रॉड लाओ।